मैं यहाँ आया था गाड़ी में बैठ के, अब जाऊंगा भी गाड़ी में, वरना मैं यहाँ से हिलने नहीं वाला। समझ करना होगा, इज्जत का सवाल है, झुकूंगा नहीं। जिस दिन से मैं पैदा हुआ उसी दिन से लोग मेरे को यही ताने मारते आ रहे हैं सर। ए पुष्पा, ये ड्रामा कर रहे हैं, चढ़ गई के तने। ये खून ही है मेरा।